अगर आप ब्रोजोडेक्स सिरप ले रहे हैं गीली खांसी में तो पहले इसके नुकसान के बारे में जानें। ब्रोजोडेक्स सिरप हर किसी के लिए नहीं होता। कुछ लोगों को इसे लेने से नींद आती है, सुस्ती आ जाती है, चक्कर होते हैं, पेट खराब हो जाता है या मुंह सूखने जैसी शिकायतें होती है। बच्चों व गर्भवती महिलाओं व बुजुर्गों को डॉक्टर की सलाह से लेनी चाहिए। अगर आपको इस सिरप के बारे में पूरी जानकारी चाहिए तो हमारे चैनल पर विजिट करके इस वीडियो के बारे में देख सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।